Hello students. Dear students, I hope you all are fine. Dear students, we have completed our syllabus. The 4 units are there in the chemistry which we have done. So that today I am going to revise our syllabus again from the first unit. So today I am going to revise all the topics of the first unit. So if you have left or you missed any class of first chapter, so this is for those students who have left any lecture of first unit. They can revise. It's a chance to read that unit again. Okay, so listen the video carefully and do all the topics which I am going to explain here. Okay, so students, in the first chapter, the name of chapter is Matter in Our Surrounding. Okay, हमारे फर्स्ट चैप्टर का जो नेम है वो क्या है, मैटर इन आवर सराउंडिंग. अब हमारे चारों तरफ जो भी चीज़ है, दैट वी ऑल नो दैट ऑल थिंग्स आर नोन एज द मैटर, मीन्स द एनी थिंग विच ऑक्यूपाई स्पेस एंड हैव मास इज नोन एज द मैटर. जो कोई भी चीज़ है जो स्पेस ऑक्यूपाई करती है एंड विच हैव द मास आर नोन एज द मैटर. सो मैटर इज अ you can say the unit which is made by the smallest particle which are known as the smallest unit is known as the particles. Okay, so matter kisse bana hua hota hai, particle se bana hua hai. So means particles have their own characteristics, means the matter is made by the smallest particle. The particles are very very small in size, which cannot be seen with the naked eyes. Itne chote hote hain ki unko apan naked eyes se nahi dekh sakte. The particles attract each other. They have the attraction force between them. And another point, they have space between them. उनके बीच में space भी होता है. And they are constantly moving. वो movement में भी रहते हैं continuously. You can see here and there. Sometimes they are visible and sometimes they are not visible. Through the light, if the beam of light is passed through the any hole or anywhere else, you can see the small particle here and there. So you can say they are very very small and they are constantly moving. उनकी property क्या होती है, वो लगातार movement में रहते हैं and they have intermolecular space between them. Because of that they have the attraction between them also. उनके बीच में attraction भी होता है. This is about these all are the characters of particles or you can say the matter, because matter is made up of particle. Matter किसका बना है, particle का बना हुआ है. Now matter are divided in the all the matters are divided in three forms. They are the solid, liquid and gases, which we have studied in lower classes also. You all know about the solid, liquid and gases. You can identify them easily, the what are the solid, what are the liquid and the gases. Dear students, solid which cannot be compressed much, jisko aur zyada compress nahi kiya ja sakta. They are tightly packed there. They do not have any space between the particle. They are rigid in nature. They cannot be flow. These all are the character of solid. In a liquid, they have some space between the particles. Then particles have some gap between them, so they can flow easily. So you can say that that type of matter is known as liquid. And gases, the particles remains more. You can say they have the more space between them. उनके बीच में ज़्यादा दूरी होने की वजह से they have the more space and they can flow easily. ये flow करने की property इनमें भी होती है. So in a if you ask about the density of the particle, density is of particles is larger in the solid and in comparison to solid, liquid have the small and in the smaller in the या lesser in the गैसेज. गैसेज में उसी यूनिट एरिया के अंदर पार्टिकल्स का नंबर सबसे कम होगा. दिस इज अबाउट द डेंसिटी. ओके, सो दीज ऑल आर द कैरेक्टर्स ऑफ मैटर, सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेज. यू कैन वी कैन डिफ्रेंशिएट देम बाय दीज कैरेक्टर्स. ओके, द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैटर आर गिवन देयर. फर्स्ट विच इज गिवन द शेप. शेप इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द शेप ऑफ द मैटर, द इफ़ यू टॉक अबाउट द सॉलिड, अगर हम सॉलिड की बात करें तो सॉलिड की जो शेप होगी वो कैसी होगी. कोई भी शेप हम उसको सॉलिड को दे सकते हैं. लिक्विड टेक द शेप ऑफ द कंटेनर इन विच दे आर कैप्ट. जिस भी कंटेनर में हम इसको रखते हैं वो उसी की शेप गेन कर लेता है. बट गैसेज डू नॉट हैव एनी शेप. वो कोई शेप नहीं लेगा.
हाँ दे कैन मूव हेयर एंड देयर, इसमें कॉन्स्टेंटली मूविंग है, पार्टिकल में जगह ज़्यादा होने की वजह से ये घूमेंगे, तो पर्टिकुलर अपन क्या कह सकते हैं उसकी शेप नहीं हो सकती। सेकेंड पॉइंट हम बात करें वॉल्यूम की, बात करें तो एक एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर वॉल्यूम जो इसका होगा वो फिक्स होगा, लिक्विड का मेजरिंग होगा, जबकि गैसेज का ऐसा नहीं होगा, उसका अपन मेजर नहीं कर सकते क्योंकि वो क्या है, मूवेबल है, पार्टिकल्स बहुत दूर दूर है तो उसका वॉल्यूम फिक्स नहीं होगा। अगर इसके हम बात करें रिजिडिटी, तो हम ये कह सकते हैं द सॉलिड आर रिजिड एंड कैन नॉट बी कंप्रेस्ड मच, लिक्विड आर नॉट रिजिड एंड दे कैन बी लिटिल बिट कंप्रेस्ड एंड गैसेज कैन बी कंप्रेस्ड मोर इजिली देन द लिक्विड। तो सबसे ज़्यादा रिजिडिटी किसकी हुई, सॉलिड की हुई। रिजिडिटी मीन्स द प्रॉपर्टी बाई विच दे कैन बी कंप्रेस और यू कैन से गाइस दे कैन नॉट बी कंप्रेस, वो प्रॉपर्टी जिसकी वजह से वो कंप्रेस नहीं किया जा सकते, यानी कि एक तरह से सॉलिड ही हम उसको बोल देते हैं, पार्टिकल के बीच में गैप नहीं होता, वो कहलाता है रिजिड। अब हम बात करें फ्लूडिटी की, फ्लूडिटी कैन नॉट फ्लो, सॉलिड कैन नॉट फ्लो, फ्लूडिटी मीन्स द प्रॉपर्टी ऑफ फ्लोइंग, बह के जाने की, आगे जाने की प्रॉपर्टी होती है। सॉलिड कैन नॉट फ्लो, लिक्विड कैन फ्लो एंड गैसेज कैन फ्लो मोर ओवर देयर, ऑब्वियसली यू नो अबाउट द मोर स्पेस बिटवीन द पार्टिकल, दे आर कॉन्स्टेंटली मूव। अब हम बात करें डिफ्यूजन की, ऑलमोस्ट सॉलिड के अंदर डिफ्यूजन क्या होता है, नील होता है। अगर हम लिक्विड की बात करें, लिक्विड में डिफ्यूजन होता है लेकिन स्लो होता है, और गैसेज में डिफ्यूजन सबसे ज़्यादा, बिकॉज दे हैव मोर स्पेस बिटवीन देम, सो दे कैन बी अनदर गैसेज आर अनदर पार्टिकल कैन बी डिफ्यूज इन टू दैट प्लेस विच दे हैव, इसके अंदर जो भी जगह रहेगी उसमें हम कर सकते हैं। उसके बाद बात कर रहे हैं इंटरमोलिकुलर स्पेस बिटवीन द पार्टिकल्स, तो इंटरमोलिकुलर स्पेस जो होता है इसके अंदर देयर इज लीस्ट इन द सॉलिड, और यू कैन से देयर नेग्लेजिबल इन द सॉलिड, लिटिल बिट इन द लिक्विड्स एंड गैसेज हैव द मोर इंटरमोलिकुलर स्पेस बिटवीन द पार्टिकल मूवमेंट, बिकॉज ऑफ द रिजिड प्रॉपर्टी दे कैन नॉट मूव, दे कैन नॉट फ्लो, लिक्विड कैन फ्लो, दे कैन मूव एंड गैसेज कैन मूव मोर ओवर देयर, इनसे ज़्यादा होता है। स्ट्रेंथ ऑफ बॉन्ड दे आर टाइटली पैक टुगेदर, सो द स्ट्रेंथ ऑफ बॉन्ड इज मोर इन द, यू कैन से स्ट्रॉन्ग बॉन्ड इन द सॉलिड, लिक्विड उनसे थोड़ा सा कम और गैसेज में सबसे कम हो जाएगा। तो ये हम बात कर सकते हैं इनकी सारे कैरेक्टर्स की, यानी कि वी कैन डिफ्रेंशिएट बाई दीज कैरेक्टर्स वन बाई वन, दैट दीज आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैटर, सॉलिड, लिक्विड और गैसेज। ओके, after that in this unit we have studied about the motion of the particle, and the motion of particle is not in a constant way, you can say not in a proper direction is there, they can move here and there in any direction, means zigzag motion is there, aur is zigzag motion ko jo dekha tha, zigzag motion ko jo scientist the unhone dekha tha, unka naam tha Brownian scientist, so according to the name of that scientist, it is given, Robert Brown ने इसको सबसे पहले देखा था, जो pollen grains के अंदर देखा था, water के अंदर, जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं या bio में भी हम इसको देख लेते हैं, तो ये Brownian, Robert Brown ने जो movement बताया, इसलिए उसके नाम पे इसको क्या रख दिया गया, Brownian motion या Brownian movement इसको नाम दिया गया, ठीक है। उसके बाद हमने बात करी थी diffusion की, diffusion means mixing into each other, इफ एनी पार्टिकल्स हैव स्पेस, अगर किसी पार्टिकल के बीच में जगह है ना, अगर पार्टिकल के बीच में स्पेस है, दे कैन मिक्स एनी थिंग इन टू इट, उनके बीच में अपन कुछ भी मिक्स कर सकते हैं, और जिनके बीच में जगह है ही नहीं तो उसके अंदर अपन कुछ भी मिक्स नहीं कर सकते। तो डिफ्यूजन अपने आप में क्या होता है, डिफ्यूजन की अगर हम बात करें, द प्रोसेस ऑफ मिक्सिंग ऑफ टू सब्सटेंस ड्यू टू द ब्राउनियन मोशन ऑफ पार्टिकल्स, दो सब्सटेंस का ब्राउनियन मोशन की वजह से एक दूसरे के अंदर क्या हो जाना, मिक्स हो जाना, बिकॉज वी नो द प्रॉपर्टी ऑफ मैटर इज दे आर कॉन्स्टेंटली मूविंग, सो डिफ्यूजन अकर, डिफ्यूजन कैसे होता है, बिकॉज ऑफ द मोशन ऑफ पार्टिकल, है ना, और मोशन कौन सा है, ब्राउनियन मोशन अपन बोल सकते हैं, है ना, ब्राउनियन मोशन की वजह से द मिक्सिंग ऑफ पार्टिकल इन टू ईच अदर, एक दूसरे के अंदर पार्टिकल का क्या हो जाना, मिक्स हो जाना, क्या कहलाएगा, डिफ्यूजन कहलाएगा। एज टेम्परेचर इंक्रीज ब्राउनियन मोशन इंक्रीज एंड डिफ्यूजन बिकम फास्ट, ऑब्वियसली अगर हम टेम्परेचर किसी चीज़ का बढ़ा देते हैं, अगर हमने एक कंटेनर के अंदर क्या लिया है, लिक्विड लिया है ना, और उसका टेम्परेचर क्या है, कम है, इफ़ यू
you have taken the water at a normal temperature, you want to mix the sugar in it. After some time, you can dissolve the some amount of sugar inside it. And if you want to make this process fast, you have to supply some heat to the liquid. हम इसको क्या कर देंगे, थोड़ा सा गर्म कर देंगे. इससे क्या होगा, the particles of that liquid move apart, एक दूसरे से दूर दूर चले जाएंगे, and they leave the space between them, and because of that you can mix the sugar particle easily in it. ज़्यादा space हो जाएगा तो easily क्या हो जाएंगे, mix हो जाएंगे. So how we can increase the diffusion? We can increase the diffusion of particles by increasing the temperature, and the rate of diffusion will be increased by increasing the temperature. Okay, so and the next point, diffusion takes place from the higher concentration to the lower concentration. Obviously, the diffusion किसकी तरफ होगा, higher concentration से. If you have the more number of particle over there, they move, and here you have some particles are there, the obviously particles goes down in that direction where is the space is there. जहाँ पे free space उसको मिल जाएगा उसकी तरफ ही जाएगा. तो कोई भी चीज़ होती है, it move from the higher concentration to lower concentration, हमेशा high concentration से lower की तरफ बहेगा. Okay, next, it is a natural process and it takes in a solid, liquid and gases. ये एक natural process है, it occurs into solid, liquid and gases. In the solid, because there is a less or negligible movement of particle is there, so it is least diffusion in the solid and more than the solid in the liquid and the highest in the gases. Gases में क्या होगा, diffusion सबसे ज़्यादा होगा. I hope you understand about the diffusion. तो ये है हमारा topic जो हमें दिया गया था. अब इसके बाद दिया हुआ है change of state of matter. We have given the three state of matter. That are solid, liquid and gases. Okay, we do the some process by the interchange of these state of matter. ये three physical state है matter की, कौन कौन सी, liquid, solid and gases. When we heat the solid, okay, you can say when we गिव सम हीट टू द सोलिड, अपन इसको थोड़ा सा क्या करते हैं, सोलिड को हीट देते हैं, इट स्टार्ट टू सोलिड जो भी होगा वो क्या हो जाएगा, मेल्ट होना स्टार्ट होगा, इट विल कन्वर्ट इन टू लिक्विड. और इस प्रोसेस को, जो सोलिड किस में कन्वर्ट हो रहा है, लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है, इस प्रोसेस को हम क्या करेंगे, इसको अपन बोल देंगे मेल्ट हो रहा है ना, तो दिस इज नोन एज मेल्टिंग. इसको हम बोल सकते हैं मेल्टिंग प्रोसेस. ओके, the process of converting solid into liquid by supplying some amount of heat. कुछ हीट देने पे अगर सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, मेल्टिंग बोलते हैं. और अगर इस लिक्विड को और हीट सप्लाई की जाए, by giving the further heat to the liquid, it convert into the gases. Okay, so this is known as gases, means it start to evaporate, है ना, वो evaporate होना स्टार्ट हो जाएगा, means boil होना स्टार्ट होगा, तो हम क्या बोल देंगे, इसको boiling बोल दें. गॉट इट. व्हेन गैसेस डायरेक्टली चेंज इनटू सॉलिड, गैसेस अगर सॉलिड में डायरेक्टली चेंज हो जाती हैं तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, सब्लिमेशन बोलते हैं, या हम इसको क्या बोल सकते हैं, डिपोजिशन भी बोलते हैं, डिपोजिशन. या अगर दोनों को एक ही नाम देना चाहो, सॉलिड टू गैस या गैस टू लिक्विड, तो इसके लिए एक और वर्ड यूज में लेते हैं, सब्लिमेशन. ओके, सब्लिमेशन. लेकिन अपन अगर इधर जा रहे हैं तो पार्टिकल्स डिपॉजिट ऑन ईच अदर, सो इट इज़ नोन एज अ डिपोजिशन. वर्ड इज सुटेबल हेयर, सो वी कैन यूज द डिपोजिशन. गॉट इट. नाउ व्हेन गैसेज चेंज इनटू द लिक्विड, मीन्स बाय कूलिंग इट. गैस लिक्विड में कब चेंज होगा, जब उसको ठंडा किया जाएगा. ठीक है, तो हम उसको क्या कर रहे हैं, जब उसका टेम्परेचर डाउन कर रहे हैं, उसको कूल कर रहे हैं, तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा. इसको हम बोलेंगे कंडेंसेशन, कंडेंसेशन, जो कि इसमें होता है बाय द कंडेंसेशन ऑफ वेपर इनटू द एटमॉस्फेयर, इट कम्स डाउन इन अ फॉर्म ऑफ प्रेसिपिटेशन इन द फॉर्म ऑफ रेन. जब क्या होता है, वाटर गोज बाय राइजिंग ऑफ टेम्परेचर, यू कैन से द वाटर फ्रॉम द ओशन गोज इन द फॉर्म ऑफ वेपर इन टू द एटमोसफियर. वैन इट गोज हाइयर एंड हाइयर, द टेम्परेचर विल बी
low there, and because of the low temperature, the particles come together, vapor particles come nearer to each other, and they convert into water droplets. And because of the heavier droplets of water, it convert into heavy water droplets and come down in the form of rain. That is known as the precipitation. तो वो क्या होता है, जो ओशन वगैरह से पानी है या वेपोरेट हो रहा है, नॉर्मली जो चीज वेपोरेट होता रहता है वो ऊपर जाता है. अपने को बताया व्हेन वी गो हायर एंड हायर द टेम्परेचर गो डाउन, टेम्परेचर बिल्कुल कम होता जाता है, और उसकी वजह से क्या होता है, द वेपर कन्वर्ट इन टू द वोटर्स, एंड जब वोटर में कन्वर्ट हो जाता है तो वोटर ड्रॉपलेट्स कम डाउन इन द फॉर्म ऑफ रेन, वो रेन की फॉर्म में नीचे आ जाती हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, बारिश बोल देते हैं. सो ये प्रोसेस क्या कहलाता है, कंडेंसेशन. इसी को अपन क्या बोलेंगे, कंडेंसेशन. वी कैन सी इट, अगर हम किसी कंटेनर में क्या कर रहे हैं, किसी कंटेनर में हम क्या कर रहे हैं, पानी गर्म कर रहे हैं, ठीक है. तो ये क्या होगा, एक पॉइंट पे बॉयल होना स्टार्ट होगा, फिर इसके ऊपर अपन क्या रख देते हैं, एक लीड रख देते हैं, है ना, एक ढक्कन इस पे लगा देते हैं, और यहाँ से टेम्परेचर नहीं मिल रहा, यहाँ से ये क्या ठंडा है. फिर हम क्या करेंगे, कुछ जैसे ये वेपोरेट होगा तो बाहर जाने के लिए इसमें क्या नहीं है, जो स्पेस नहीं है. जब ये बाहर नहीं जा पाएगा तो इसमें जो वेपर है वो इसके अंदर की साइड में क्या हो जाएगी, चिपक जाएगी. यहाँ से ठंडी हो रही है तो किसकी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी, ड्रॉप्स की फॉर्म में. तो वेपोरेट तो हुआ, जैसे ही अपन ढक्कन उठाएंगे तो ड्रॉपलेट्स कहाँ रहेंगी, इसके ढक्कन के ऊपर रहेंगी. तो वो कैसे हो जाती है, कंडेंस होके, ठंडी होके ऐसा होता है, तो कंडेंसेशन. वेन लिक्विड कन्वर्ट इंटू सॉलिड, और जब लिक्विड को वेन वी पुट एनीथिंग इन द फ्रीजर, इट विल सॉलिडिफाई. लिक्विड अगर हम रखते हैं, पानी भी रखते हैं, कोई भी चीज़ अपन आइसक्रीम जमाने के लिए रखते हैं, तो अपन क्या रखते हैं, लिक्विड फॉर्म में रखते हैं, और आफ्टर कूलिंग इट वी कैन गेट द सॉलिड फॉर्म ऑफ दैट मटेरियल. तो इसको अपन क्या बोलेंगे, फ्रीजिंग या सॉलिडिफिकेशन. फ्रीजिंग और सॉलिडिफिकेशन विच वी हैव ऑलरेडी डन, ठीक है. और फिर टू गैस, जिसको हम पर ने देखा था, सब्लिमेशन. तुमने देखा होगा द बॉल ऑफ कैम्फर, नेफ्थलीन बॉल, जो हमारे घरों में होती है. सर्दियों में हम इंसेक्ट से बचाने के लिए हमारे वुलन क्लोथ्स में वो बॉल्स डाल के रखते हैं, और वैन वी ब्रिंग आउट दैट क्लोथ्स इन टू द इन विंटर्स, तो हम देखते हैं देर इज़ नो रेजिड्यू इज देयर, कुछ भी नहीं बचता है. मीन्स दे वेपोरेट इनसाइड इट, एंड दे द स्मेल ऑफ that balls spread over there, because of that the germs will not spread there, वहाँ पे germs नहीं आते हैं. तो naphthalene ball है, camphor है, आजकल odonil जो लगा रहे हैं, वो सब क्या है, सारे solid form of material है, जो direct इसमें convert हो जाती है, gases form में convert हो जाती है. तो ये उसमें क्या process होता है, sublimation process होता है. उसके another example ammonium chloride है, उसके साथ भी ऐसा होता है, जिसका practical हम lab में देख सकते हैं. आई थिंक वी हैव डन ऑलरेडी, हमने करके भी देख लिया होगा, नहीं देखा तो हम उसको आगे देख सकते हैं. सो दिस इज द इंटरचेंज ऑफ स्टेट्स ऑफ मैटर, ये इंटरचेंज है इनका, कि कैसे ये एक दूसरे के अंदर चेंज होते हैं. अच्छा, इन चेंज होने में एक हीट की रिक्वायरमेंट होती है, जो दिखती नहीं है. इट डज नॉट राइज द टेम्परेचर, डज नॉट डिक्रीज द टेम्परेचर ऑफ द मैटर. मैटर का टेम्परेचर है एक स्टेट से, मान लो अपना है सॉलिड से लिक्विड में जा रहा है, या लिक्विड से गैसेस में जा रहा है ना, तो उनको चेंज करने में टेम्परेचर में कोई फर्क नहीं पड़ रहा. ये टॉपिक अपन नेक्स्ट वीडियो में फिर से देख सकते हैं. तो अभी ये समझ लेते हैं क्या है, द अमाउंट ऑफ हीट विच इज रिक्वायर्ड टू चेंज 1 kilogram ऑफ मैटर इंटू, और यू कैन से रिक्वायर्ड टू चेंज द फिजिकल स्टेट ऑफ मैटर, इज कॉल्ड लेटेंट हीट. इसको हम बोलेंगे लेटेंट हीट. ये वो छुपी हुई हीट है जो सॉलिड को लिक्विड में चेंज कर देगी, कर सकती है, लिक्विड को गैसेस में चेंज कर सकती है, लेकिन और इनको चेंज करने में उसके टेम्परेचर में ये ना तो कमी करती है, ना ही उसके टेम्परेचर को बढ़ाती है.
तो एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज तो कर देगी, लेकिन वो यूज्ड हो चुकी होगी जो दिखाई नहीं देगी, तो इसको हम छुपी हुई हीट भी बोलते हैं। अब ये हीट कैसे एक दूसरे को चेंज करती है, सॉलिड से लिक्विड में चेंज होने पे क्या कैसे इस हीट की रिक्वायरमेंट हुई है, ये हीट कहाँ चली गई, ये सब चीज़ें समझने के लिए हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो ये हमारी थी लेटेंट हीट, जिसके बारे में आगे डिस्कशन करेंगे। अगर जो हीट है, जब हीट द अमाउंट ऑफ हीट विच इज रिक्वायर्ड टू चेंज द 1 किलोग्राम ऑफ सॉलिड इनटू लिक्विड, अगर 1 किलोग्राम सॉलिड को लिक्विड में चेंज करने के लिए जो अमाउंट ऑफ हीट चाहिएगी उसको हम क्या बोलेंगे, दैट इज नोन एज लेटेंट हीट ऑफ डिफ्यूजन। और अगर 1 किलोग्राम लिक्विड को गैस में चेंज करना है तो दैट लेटेंट हीट नोन एज द लेटेंट हीट ऑफ वेपर, क्योंकि वो वेपर में कन्वर्ट हो रहा है, सो दैट इज कॉल्ड द लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन। ये हमने किया भी था, एक बार फिर से बता देते हैं। तो ये कैसे होती है, इस पे बेस्ड क्वेश्चन कौन से होंगे, वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट वीडियो। आई होप यू अंडरस्टैंड द मोस्ट ऑफ द टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर एंड द रिमेनिंग वी विल डू इन द नेक्स्ट वीडियो। ओके स्टूडेंट्स, एंड डू द इंडेक्स क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर ऑल्सो इफ यू हैव नॉट डन इन योर नोटबुक, बट वी हैव आई थिंक ऑलरेडी डन ऑल द इंडेक्स क्वेश्चन। यू हैव टू जस्ट रिकॉल एंड रिवाइज things, I will provide the answer of the in-text question also. Thank you.